ज़बूर 69 मदद के लिए पुकार। ए खुदा मुझको बचा ले, क्योंकि पानी मेरी जान तक आ पहुंचा है। मैं गहरी दलदल में दसा जाता हूँ, जहाँ खड़ा नहीं रहा जाता। मैं गहरे पानी में आ पड़ा हूँ, जहाँ सैलाब मेरे सर पर से गुजरते हैं। मैं चलाते चलाते थक गया, मेरा गला सूख गया। मेरी आंखें अपने खुदा के इंतज़ार में पथरा गई। मुझसे बेसबब अदावत रखने वाले मेरे सर के बालों से ज़्यादा हैं। मेरी हलाकत के ख्वाह और नाहक दुश्मन ज़बरदस्त हैं। बस जो मैंने छीना नहीं मुझे देना पड़ा। ए खुदा तू मेरी हमाकत से वाकिफ़ है और मेरे गुनाह तुझसे पुशीदा नहीं हैं। ए खुदावन लश्करों के खुदा, तेरी आस रखने वाले मेरे सबब से शर्मिंदा ना हों। ए इस्राएल के खुदा, तेरे तालिब मेरे सबब से रुसवा ना हों, क्योंकि तेरे नाम की खातिर मैंने मलामत उठाई है। शर्मिंदगी मेरे मुंह पर छा गई है। मैं अपने भाइयों के नज़दीक बेगाना बना हूँ और अपनी माँ के फर्जंदों के नज़दीक अजनबी, क्योंकि तेरे घर की गैरत मुझे खा गई और तुझको मलामत करने वालों की मलामतें मुझ पर आ पड़ी। मेरे रोज़ा रखने से मेरी जान ने जारी की और ये भी मेरी मलामत का बायस हुआ। जब मैंने टाट ओढ़ा तो उनके लिए ज़रबुल मसल ठहरा। फाटक पर बैठने वालों में मेरा ही जिक्र रहता है और मैं नशाबाजों का गीत हूँ। लेकिन ए खुदावन, तेरी खुशनुदी के वक्त मेरी दुआ तुझी से है। ए खुदा, अपनी शफ़क़त की फरावानी से अपनी निजात की सच्चाई में जवाब दे। मुझे दलदल में से निकाल ले और दसने ना दे। मुझसे अदावत रखने वालों और गहरे पानी से मुझे बचा ले। मैं सैलाब में डूब ना जाऊं और गहराव मुझे निगल ना जाए और पाताल मुझ पर अपना मुंह बंद ना कर ले। ए खुदावन, मुझे जवाब दे, क्योंकि तेरी शफ़क़त खूब है। अपनी रहमतों की कसरत के मुताबिक मेरी तरफ मतवज्जा हो। अपने बंदा से रुपोशी ना कर, क्योंकि मैं मुसीबत में हूँ। जल्द मुझे जवाब दे, मेरी जान के पास आकर उसे छुड़ा ले। मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरा फिदिया दे। तू मेरी मलामत और शर्मिंदगी और रुसवाई से वाकिफ़ है। मेरे दुश्मन सब के सब तेरे सामने हैं। मलामत ने मेरा दिल तोड़ दिया। मैं बहुत उदास हूँ और मैं इसी इंतज़ार में रहा कि कोई तर्स खाए, पर कोई ना था, और तसल्ली देने वालों का मुंतज़िर रहा, पर कोई ना मिला। उन्होंने मुझे खाने को अंदरीन भी दिया और मेरी प्यास बुझाने को उन्होंने मुझे सिरका पिलाया। उनका दस्तरख्वान उनके लिए फंदा हो जाए और जब वो अमन से हों तो जाल बन जाए। उनकी आंखें तारीक हो जाएं ताकि वो देख ना सकें और उनकी कमरें हमेशा कांपती रहें। अपना गज़ब उन पर उंडेल दे और तेरा शदीद कहर उन पर आ पड़े। उनका मस्कन उजड़ जाए, उनके खैमों में कोई ना बसे, क्योंकि वो उसको जिसे तूने मारा है सताते हैं और जिनको तूने ज़ख्मी किया है उनके दुख का चर्चा करते हैं। उनके गुनाह पर गुनाह बढ़ा और वो तेरी सदाकत में दाखिल ना हों। उनके नाम किताब हयात से मिटा दिए जाएं और सादिकों के साथ मंदर्ज ना हूँ। लेकिन मैं तो गरीब और गमगीन हूँ। ए खुदा, तेरी निजात मुझे सरबुलंद करे। मैं गीत गाकर खुदा के नाम की तारीफ करूँगा और शुक्रगुजारी के साथ उसकी तमजीद करूँगा। ये खुदावन को बैल से ज़्यादा पसंद होगा, बल्कि सींग और खुर वाले बछड़े से ज़्यादा। हलीम इसे देखकर खुश हुए हैं। ए खुदा के तालबो, तुम्हारे दिल जिंदा रहें, क्योंकि खुदावन मोहताजों की सुनता है और अपने कैदियों को हकीर नहीं जानता। आसमान और ज़मीन उसकी तारीफ़ करें और समंदर और जो कुछ उनमें चलता फिरता है, क्योंकि खुदा सयून को बचाएगा और यहूदा के शहरों को बनाएगा और वो वहाँ बसेंगे और उसके वारिस होंगे। उसके बंदों की नस्ल भी उसकी मालिक होगी और उसके नाम से मोहब्बत रखने वाले उसमें बसेंगे। पाक कलाम पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सबको बरकत मिले। आमीन।